वाह, यह है कानपुर का रेलवे स्टेशन जहाँ सिर्फ ट्रेन नहीं यादें भी छूट जाती है। आज हम बस एक्सप्लोर करने के लिए आए थे और यहाँ की वाइब कैप्चर करने के लिए। और आप इस रेलवे स्टेशन की खूबसूरती से अंदाजा लगा सकते हो कि इसे किस कदर बनाया गया होगा। इसे थोड़ा हम अंदर से विजिट करके देखते हैं। गाइस यार देख सकते हो आप, ये काफी बड़ा रेलवे स्टेशन है ये। अरे यार ये क्या हो गया, अचानक भूख लग गई। चलो रेस्टोरेंट ढूंढते हैं। गाइस यार मजाक नहीं कर रहा, कानपुर का खाना वास्तव में लाजवाब था। तो दोस्तों फाइनली हम ट्रेन में आ चुके हैं। अब जा रहे हैं हम दिल्ली एनसीआर, और दिल्ली एनसीआर से सीधे जाएंगे घर की तरफ। और ये देख सकते हो ये है मेरा बेस्ट फ्रेंड, इसके साथ सफ़र में एक अलग ही लेवल का आनंद आ रहा है। एक सेकेंड, वीडियो लाइक नहीं की ना आपने?